और अगर दुआ ना कबूल हो तो दिल छोटा नहीं करना। महबूब फरमा रहे हैं वो दुआएं जो मेरी उम्मत ने मांगी और कबूल नहीं हुई, ये ना समझना कि वो रायगा गई। महबूब फरमाते हैं कुछ तो तूने मांगा ना जो तुझे मिल गया, कुछ वो भी था जो तूने मांगा लेकिन नहीं मिला तुझे। तेरे दिल में कुछ ख्याल भी आया, देखो जी मैंने अपने अल्लाह से इतना मांगा नहीं दिया। महबूब फरमाते हैं जो मांगा और नहीं मिला, जन्नत में जाके अल्लाह जब उन चीजों का बदला देंगे ना जो मांगने से नहीं मिलेंगी, अल्लाह इतना बदला देंगे कि बंदा जन्नत में ख्वाहिश करेगा काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना होती।